तो गाइज हमारा यूवी कर रहा है इस समय खांसी की दवा तैयार। देखो क्या क्या चीज मिला रखी है इसने। हमारा यूवी बना रहा है, देखो खांसी की दवा, अदरक गिर रखी है इसमें। काय की दवा बना रहा है? खांसी की। हाँ। क्या क्या मिला रखा है इसमें? कुछ ना शहद। शहद। देखो और देखो ऐसा दिखाइए हम भाई, अदरक डल्ला और क्या डल्ला? शहद। हाँ, शहद। इससे खांसी चली जाएगी। हाँ। हाँ। अदरक डालना और शहद डालना है। हाँ। शहद डाल दिया तो अदरक भी डाल दी। हाँ। जल्दी तैयार करके दे मुझे, फिर मैं खा लूं, फिर खांसी ज्यादा हो रही है।